Good morning, student. Today's topic is heart sound. During cardiac cycle, heart produce two types of sound, which can be easily heard by the stethoscope. स्टेथोस्कोप के थ्रू हम इस हार्ट साउंड के लिए सुन सकते हैं। हार्ट साउंड के अंदर टू टाइप के साउंड प्रोड्यूस होते हैं, लव एंड डव। स्टेथोस्कोप यूज टू हियर साउंड ऑफ एन इंडिविजुअल हार्ट प्रोड्यूस टू टाइप्स ऑफ साउंड। टू टाइप के साउंड को हियर करने के लिए, सुनने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। लव एंड डव टू टाइप के साउंड प्रोड्यूस होते हैं। कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्शन होता है इसके थ्रू, जिससे हम हार्ट साउंड का नाम दिया जाता है। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे लव। लव इट इज द फर्स्ट साउंड ऑफ द हार्ट विच प्रोड्यूस लव मार्क्स द एंड ऑफ द रिलैक्स, जिसे हम बोलते हैं सिस्टॉल प्रोसेस। हार्ट के अंदर टू टाइप की प्रोसेस होती हैं, इसे हम बोलते हैं सिस्टॉल एंड डायस्टॉल। इसे दूसरा नाम भी दिया जाता है कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्शंस। सेकेंड है बेटा आपका डव। इट इज अ साउंड, second sound of the heart which produce dove marks the end of diastole process, जिसे हम कॉन्ट्रैक्शंस बोलते हैं। कहने का मीन्स ये है कि हार्ट के अंदर टू टाइप के साउंड प्रोड्यूस होते हैं, लव एंड डव, जो कि स्टेथोस्कोप के थ्रू हियर किए जाते हैं, जिसमें हार्ट के अंदर टू टाइप की प्रोसेस होती हैं, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्शंस। ये पल्मोनरी सर्कुलेशन और सिस्टमेटिक सर्कुलेशन, जो मैं आपको ऑलरेडी डिफरेंस भेज चुका हूँ, जिसे आपने कंप्लीट कर लिया होगा आई थिंक। नेक्स्ट पढ़ेंगे बेटा, हमारा टॉपिक होगा ईसीजी। ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलते हैं इसे, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ एक ग्राफिकल कैविटी होती है, जिसे सबसे पहले 1903 इंथोविन साइंटिस्ट ने बताया था। इंथोविन साइंटिस्ट, जी इंथोविन साइंटिस्ट के लिए हम फादर ऑफ कार्डियोग्राफी भी कहा जाता है। इंथोविन साइंटिस्ट आल्सो कॉल्ड फादर ऑफ कार्डियोग्राफी। इन्फेक्शन ऑफ हार्ट फंक्शंस डिसऑर्डर, कुछ फंक्शंस होने की, कुछ डिसऑर्डर होने की वजह से हार्ट के फंक्शंस पर कुछ बैड इफेक्ट पड़ते हैं, जिससे उसकी सिस्टॉल और डायस्टॉल प्रोसेस पर बैड इफेक्ट पड़ता है, यानी कि उसमें कॉन्ट्रैक्शन, रिलैक्शन, लव एंड डव प्रॉपरली रूप से नहीं हो पाता है। नेक्स्ट देखें बेटा, ईसीजी इज अ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ इलेक्ट्रिकल कैविटी ऑफ द हार्ट, यानी कि ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस होती है ऑफ अ इलेक्ट्रिकल कैविटी ऑफ द हार्ट। हार्ट की किसी इलेक्ट्रिक कैविटी एक मशीन्स होती है, उसके थ्रू इसके लिए क्या किया जाता है, हार्ट बीट के लिए काउंट किया जाता है इसमें। ड्यूरिंग आ सिंगल कार्डियक साइकिल, सिंगल कार्डियक साइकिल्स के थ्रू ईसीजी फर्स्ट टाइम proposed by Inthobin scientist in 1903. Inthobin scientist also known as father of the cardiography, जो कि मैं आपको ऑलरेडी अभी बता चुका हूँ। इन ईसीजी द इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, जिसे हम इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलते हैं, ऑब्टेन बाय अ मशीन नॉन एज इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, जिसके थ्रू ईसीजी का टेस्ट किया जाता है, उस मशीन के लिए हम बोलते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। क्या बोलते हैं उसे, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। इन ईसीजी we test
द इन्फेक्शन एंड डिसऑर्डर ऑफ द हार्ट फंक्शन, यानी कि ईसीजी के थ्रू, जो ईसीजी का टेस्ट होता है उसके थ्रू हार्ट के अंदर उसके फंक्शन में किस तरीके से डिसऑर्डर आ रहा है उस चीज़ का हमें पता चलता है। ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, और ईसीजी को जो मीजर करने वाली मशीन होती है उसका नाम होता है, क्या नाम होता है उसका? नाम होता है उसका इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। किस साइंटिस्ट ने बताया? उस साइंटिस्ट का नाम था इंथोविन, 1903, इसलिए इनके लिए, इंथोविन के लिए फादर ऑफ कार्डियोग्राफी भी कहा जाता है। आर्टरी एंड बीन, इन दोनों के अंदर मैं डिफरेंस आपको ऑलरेडी आपको ग्रुप पे भेज चुका हूँ, इसे वहाँ से आप दोनों का डिफरेंस याद करेंगे। आर्टरी एंड बीन, ब्लड और लिम्फ का डिफरेंस आपको लर्न करना है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका कार्डियक साइकिल। हार्ट के अंदर होने वाले लव एंड डब, कॉन्ट्रैक्शन, रिलैक्शन, सिस्टोल और डायस्टोल, इन तीनों को एक ही नाम दिया जाता है। कोई भी नाम दे दीजिए, कार्डियक साइकिल बोल दीजिएगा, लव एंड डब बोल दीजिएगा, हार्ट साउंड बोल दीजिएगा, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्शन बोल दीजिए, सिस्टोल और डायस्टोल बोल दीजिए, कुछ ही बोलिए, एक ही चीज़ है। तो वही कार्डियक साइकिल हम यहाँ पर देखेंगे हार्ट के अंदर। इन कार्डियक साइकिल द हार्ट पंप द ब्लड टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी, यानी कि बॉडी के सभी पार्ट्स में हार्ट जो होता है ब्लड को क्या करता है? पंप करता है। इन कार्डियक साइकिल द ब्लड टेक प्लेस इन द हार्ट, इन कार्डियक साइकिल द ब्लड टेक प्लेस, यानी कि ब्लड जो होता है कार्डियक साइकिल में पार्टिसिपेट करता है ड्यूरिंग वन हार्ट बीट टुगेदर कॉल्ड कार्डियक साइकिल, यानी कि ब्लड जो है हार्ट बीट में पार्टिसिपेट करता है, यानी कि उसमें पंप किया जाता है, तो उसके लिए हम बोलते हैं कार्डियक साइकिल। द हार्ट बीट इन नॉर्मली यंग पर्सन एट अबाउट 72 पर टाइम, यानी कि एक मिनट में 72 पर टाइम मिनट हार्ट बीट होती है उसमें। सो द टोटल ड्यूरेशन ऑफ आ कार्डियक साइकिल इज 0.88 सेकेंड, यानी कि एक सेकंड में 0.8 सेकंड हार्ट बीट होती है। ड्यूरिंग कार्डियक साइकिल आ हार्ट बीट डज टू टाइप्स ऑफ वर्क, यानी दो तरीके से वर्क करती है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्शन, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। द प्रोसेस ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इज हार्ट बीट कॉल्ड सिस्टोल, यानी कॉन्ट्रैक्शन के लिए बोलते हैं सिस्टोल, रिलैक्शन के लिए बोलते हैं डायस्टोल। द प्रोसेस ऑफ हार्ट बीट रिलैक्शन इज कॉल्ड डायस्टोल। ये आपका टॉपिक था कार्डियक साइकिल। नेक्स्ट टॉपिक है आपका रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी, यानी कि जो हार्ट के अंदर जो एक्टिविटी होती है, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्शन, सिस्टोल एंड डायस्टोल, उसको हम किस तरीके से रेगुलेट कर सकते हैं और किस तरीके से वो प्रॉपर चलती रहे, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, वो चीज़ हम इस टॉपिक्स में पढ़ेंगे। रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी। तो रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी, द नॉर्मल एक्टिविटी ऑफ हार्ट रेगुलेटेड बाई स्पेशल टाइप्स ऑफ हार्ट ह्यूमन बीइंग इज कॉल्ड मायोजेनिक हार्ट, यानी कि ह्यूमन बीइंग के अंदर जो हार्ट होता है उसे बोलते हैं मायोजेनिक, यानी कि 4 चैम्बर्ड हार्ट होता है, इसलिए उसके लिए बोलते हैं मायोजेनिक हार्ट। बिकॉज ह्यूमन हार्ट इज 4 चैम्बर्ड, क्योंकि उसके अंदर क्या होता है 4 चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है। लेफ्ट आर्टरी, लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट आर्टरी और राइट वेंट्रिकल, जो कि मैं आपको ऑलरेडी ब्लड वाले टॉपिक्स में पढ़ा चुका हूँ। रेगुलेशन ऑफ कार्डियक एक्टिविटी इज 2 टाइप, कितने टाइप की होती है? 2 टाइप की कार्डियक एक्टिविटी, 2 टाइप की, एक होती है न्यूरल और एक होती है हार्मोनल रेगुलेशन। तो सबसे पहले हम आएंगे न्यूरल रेगुलेशन पे। इन दिस रेगुलेशन इंक्लूड मेडुला ऑब्लोंगाटा, यानी कि इसमें मेडुला ऑब्लोंगाटा को यूज किया जाता है, जो कि हमारे ब्रेन में होता है।
मेडुला ऑब्लोंगाटा इज स्पेशल टाइप्स ऑफ न्यूरल सेंटर होता है, यानी कि नर्व सेंटर्स होता है, इसे न्यूरॉन बोलते हैं इसे, विच इज ब्रेन, किसमें होता है, ब्रेन के अंदर। इन दिस रेगुलेशन द कार्डियक फंक्शंस फॉलो थ्रू द ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, यानी कि ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में इसको इंक्लूड किया जाता है। हार्मोनल रेगुलेशंस में देखेंगे, इन दिस रेगुलेशन इंक्लूड एड्रेनलिन हार्मोन, एड्रेनलिन हार्मोन जो एड्रिनल ग्लैंड से निकलता है हार्मोन, विच सेपरेट फ्रॉम द एड्रेनलिन ग्लैंड, कहाँ से निकलता है, एड्रेनलिन ग्लैंड से। दिस हार्मोन रेगुलेट दिस द हार्ट बीट एंड इंक्रीज द कार्डियक आउटपुट, यानी कार्डियक की जो एक्टिविटीज होती हैं उनको आउटपुट करने के लिए इसको यूज किया जाता है। बेटा ये टॉपिक्स हैं आपके चैप्टर्स में, इन्हें कंप्लीट करना है, इनको पढ़ना है आप लोगों के लिए। और बाकी मैंने आपको इम्पोर्टेंस जो थे आपको वो भेज दिए थे आप लोगों के लिए, डिफरेंस जितने भी थे। बाकी मैं आप लोगों के लिए इसके वेरी शॉर्ट MCQs और जो क्वेश्चंस हैं आप लोगों के वो मैं आपके लिए कल सेंड कर दूंगा। बाकी सभी स्टूडेंट इस वीडियो के लिए बहुत ध्यानपूर्वक देखेंगे। बंद कर दूँ।